गाइस, क्या आप सभी लोग को पता है कि फ्री फायर में बेस्ट असॉल्ट राइफल गन कौन सी है, बोथ शॉर्ट एंड लॉन्ग रेंज के लिए? अगर नहीं पता तो मैं हूं ना। तो गाइस उस गन का नाम है G36। उसमें दो मोड है, एक असॉल्ट मोड और एक नॉर्मल। गाइस असॉल्ट में क्या होता है, जब लॉन्ग रेंज के बंदे को मारते हैं तो उसमें डैमेज ज्यादा आता है। और शॉर्ट और एक रेंज मोड है जिससे शॉर्ट रेंज में जो बंदा आता है उसको मारने में रेट ऑफ फायर ज्यादा बढ़ जाता है। ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।